शेर एक दिन भैंस का खून पी रहा था। भालू जब यह सब देखा तो सीधा शेरनी के पास पहुंचा। रानी साहिबा, शेर महाराज जानवरों का खून पी रहे हैं। शेरनी बाघ के पास गई। तुम लोगों ने जिस जादुई गाय माता को मारा था, उसकी श्राप मेरे पति को लग गई है। तब तक शेर महाराज हिरण का शिकार करके उसका खून पी रहे थे। शेरनी और बाघ महाराज शेर को लेकर भालू तांत्रिक के पास गए। भालू तांत्रिक ने कहा, गाय की आत्मा महाराज को परेशान कर रही है, अब महाराज ठीक हो जाएंगे।